यह है स्कॉर्पियो VXI मार्को हाइब्रिड इंजन। टाइमिंग का कुछ साउंड आ रहा है। तो जय हिंद दोस्तों, मैं अनुज भारत बेंगलोर से। जैसा कि हमारे पास फिर से अभी एक स्कॉर्पियो आ चुकी है ओल्ड वाली। इसमें एमहॉक इंजन है, ठीक है। यह है स्कॉर्पियो VXI मार्को हाइब्रिड इंजन, ठीक है। एक्चुअली इस प्रॉब्लम इसमें क्या हुआ है तो बताता हूँ भाई। इस गाड़ी में जो है यहाँ पे आता है टाइमिंग कवर, टाइमिंग चैन। इसमें टाइमिंग का कुछ साउंड आ रहा है। तो क्या हम देखेंगे कि इस गाड़ी को भी क्या कंपनी ऐसा बनाई है कि इतना किलोमीटर चलने के बाद इसका टाइमिंग चैन को रिप्लेसमेंट किया जा सकता है। अगर पता नहीं तो चलिए आइए हम लोग समझते हैं और ये भी जानने का कोशिश करते हैं कि या सचमुच इसका टाइमिंग चैन का साउंड आ रहा है या इंजन रफ आवाज आ रहा है। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। छोटू आप लेके आइए। तो अभी आप इसका साउंड देख के ये पता लगा सकते हैं कि इसका जो साउंड है वो टाइमिंग चेन का साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा। तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा। ऑफ करिए भाई। आप लोग देखें स्टार्टिंग में कुछ प्रॉब्लम नहीं है, मस्त स्टार्ट हो रहा है। लेकिन यहाँ पे जो है यहाँ से चैन घिसने का कुछ झिल साउंड आ रहा है। तो चलिए खोल के देखते हैं आखिर इसका नतीजा कहाँ तक पहुंचा है। और एक और सेम इंजन जो है अभी एक जेलो आई है, ठीक है, महिंद्रा की जेलो। इसका भी अभी टाइमिंग रिमूव कर दिया हूँ। दिखाता हूँ कि इसका कंडीशन क्या है भाई। देखेंगे कि क्या कंडीशन है भाई। इसका टाइमिंग तो ऑलरेडी खोल चुका हूँ, लेकिन दिखाते हैं कितना हद तक ये खराब हुआ था, ठीक है। ये देखिए पूरा यहाँ पे खुल के पड़ा हुआ है। और चैन जैसे मैंने जिस समय खोला था उसी कंडीशन में अभी चैन है भाई। कोई भी अभी हाथ नहीं लगाया, कोई भी पैड गिट नहीं खुला हुआ है। ये चैन अभी मैं आपको वीडियो दिखाने के लिए चैन छोड़ रहा हूँ। लेकिन यहाँ पे जो है कैम के बोल्ट में, यहाँ पे जो बोल्ट रहता है वहाँ पे चैन अटका हुआ है, ये निकल नहीं रहा है। तो ये जो है चैन टूटा हुआ है, आप लोगों को दिखता होगा, ठीक है। ये देखो भाई, मतलब चैन बिल्कुल टूट के निकल गया है, ठीक है। हम लोग सोचे थे कि गाड़ी का जो है रनिंग में चलकर इसका कैम साफ टूटा है, लेकिन खोलने के बाद पता चला कि ओ इसका चैन टूटा था भाई, ठीक है। आखिर इसमें ऐसा बार बार प्रॉब्लम क्यों दिखने को मिल रहा है भाई। ठीक, ये गाड़ी का लगभग हम लोगों ने 1 साल पहले एक चैन रिप्लेसमेंट किया था, एक बड़ा टूटा था, तो उस समय चैन डाला था। अगर पता नहीं है तो ये वाला वीडियो क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो चलिए इसका तक कंडीशन जो है बिल्कुल डेड पड़ा हुआ है। इसका हेड खोलना है कि सिर्फ चैन डालना है, वो मैं बता सकता हूँ, मतलब बाद में बता सकता हूँ। अभी एक स्कॉर्पियो है तो उसको खोलना है। अभी भाई एक i20 है तो इसको भी खोलना है। हालांकि भाई आधा 1 घंटा लगा, 1 घंटा में एक्चुअली लगा है, ठीक है। और टाइमिंग चेन का सूरत दिख गया भाई, ठीक है। अब यहाँ पे तो आपको सब कुछ दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ हम लोग फोकस करेंगे। इसका जो टाइमिंग टेंशनर है, जो चेन को टाइट करता है, ये जो है पिस्टन ज़्यादा बाहर की तरफ रिलीज हो चुका है, ठीक है। और ये जो नीचे का है, ठीक है, नीचे का बिल्कुल सही है, जितना रहना चाहिए उतना है। लेकिन ऊपर वाला कुछ ज़्यादा ही पिस्टन बाहर आ गया भाई, ठीक है। तो इस कंडीशन में हुआ क्या है, ये जो चैन का थिकनेस है, लंबाई है, वो थोड़ा सा भाई जो है लमर के बड़ा हो चुका है, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे एक चीज़ और चेक करना है, क्या इसका टाइमिंग जो है वो सही से अपने जगह पे है या नहीं है, ठीक है। तो चलिए अब टाइमिंग को मिलाते हैं और चेक करते हैं क्या टाइमिंग जो है अपने मार्क पे है या नहीं है, मार्क से चेंज हो गया है। क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा यह है भाई, ठीक है। टाइमिंग पहले मार्क देखेंगे क्या रॉन्ग हुआ है कि क्या हुआ। टाइमिंग अगर रॉन्ग भी रहा तो उससे भी साउंड आता है, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, टाइमिंग इसका मिलाने की कोशिश करते हैं कि टाइमिंग मार्क आखिर कहाँ पे है, ठीक है। अभी इसका टाइमिंग हम लोग मिलाने का कोशिश किया हूँ तो एक टाइमिंग जो है कैम का वो सही है, ये बिल्कुल आपको स्टेट में दिखेगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही इस अपोजिट वाले को देखेंगे ना, तो इसको मतलब जैसे ही देखेंगे तो ये आपको लाइट से बैटरी के साइड, मतलब कि गाड़ी का लेफ्ट साइड में जो है वो थोड़ा घूम के है। ये वाले कैम का जो टाइमिंग है वो सही नहीं है, ये वाले कैम का जो टाइमिंग है वो सही है। ये बिल्कुल आपको स्ट्रेट में नज़र आता होगा। और इसको देखेंगे तो ये थोड़ा ऐसे क्रॉस में है, ठीक है। तो इसका जो है कहीं पे टाइमिंग चेन रिप्लेसमेंट किया गया तो वहाँ पे सही से इसको टाइमिंग नहीं मिलाया गया है। और बाकी एक चीज़ और तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, इसका जो सिलेंडर है ना, ऑटो एडजस्टर टेंशनर, ये काफ़ी निकल चुका है। क्यों निकला है, क्योंकि चैन का जो लेंथ है वो बड़ा हो चुका है, ठीक है।
नीचे का सही है। तो आइए इस चैन को रिमूव करते हैं और हम लोग कोशिश करेंगे कि इसका टाइमिंग मिलाने का। ब्रेक के पहले तो अभी कैम शाफ्ट का जो बोल्ट है उसको थोड़ा ढीला करेंगे, ठीक है। मजबूत से रखना होगा। चलो जी, टाइट कर लूज करने के लिए देखिए यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर जो है लगा के यहाँ पे रखना पड़ेगा, बाकी यहाँ से आपको लूज करना है, ठीक है। सही है ना, दिखाई दे कुछ नन्नू चाबी है नजदीक का घूम गया है ना। अब टाइमिंग बिल्कुल प्रॉपर अपने जगह पे भाई फिट हुआ है, ठीक है। टाइमिंग यहाँ पे सेट कर दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है बिल्कुल स्टेट में है और ये वाला भी बिल्कुल स्टेट में है। अब इतना पे ही गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं, ठीक है ना। लॉक तो कुछ नहीं है, कुछ खोले थे कि पूरा काम रेडी करने के बाद अब इसमें जो है इसका जो टाइमिंग कवर खोले थे वो डालना है। तो उससे पहले क्लीनिंग करना पड़ता है और जहाँ जहाँ पे जॉइंट है ना वहाँ पे पहले ही अनावंट का लुब्रिकेंट्स करना पड़ता है, ठीक है। ये देखो भाई, ठीक है। नीचे भी डाल दिया गया है क्रैंक चैम्बर जो होता है उस पर, जहाँ पे ऑयल पंप जाता है उस पर भी, ठीक है। और अभी यहाँ पे देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये कूलेंट है, कूलेंट नहीं है भाई, उसके अंदर का पेंडिंग है ऐसा इंजन के अंदर का, ठीक है। देखो भाई कितना ना बेहतरीन पेंडिंग किया। चलिए आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। जॉइंट नहीं है ठीक है ना, दिले तो फिर वाल्व खोलने का पड़ना है। हां ये सेपरेट, अब ये सेपरेट खुल गया ना, इसको निकाल दीजिएगा, सब सेपरेट हो जाएगा भाई। यहां पे बेस्ट है, वो लास्ट में निकालेंगे, ठीक है भाई, बेस्ट निकालेंगे, ठीक है। क्या कोई तो बात लगा बिल्कुल 0-0 लेवल में अपने जगह पे भाई ये ना बैठ चुका है, ठीक है। राइट रॉन्ग का जितना भी बोल्ट है पूरा लगाना है। भाई इसमें जो बोल्ट है ना वो 3 वैरायटी का बोल्ट दिए हुआ है, ठीक है तो 14 का ही, लेकिन 2 जो सबसे बड़ा बोल्ट है ना वो बीच में लगाना है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है। एक यहाँ पे और एक वहाँ पे लगाना है, ठीक है। आपको दिखाता हूँ, एक तो लग गया, दूसरा वहाँ पे लगा दिए, ठीक है। और बाकी जो इससे छोटा सा साइज मिलेगा वो पूरा ऊपर राइट रॉन्ग में लगाना है। उजला पूरा बोल्ट जो है ऊपर लगा दिए। अब बचा है ब्लैक कलर का, जैसे कि ये देखो भाई, पूरा जो बोल्ट है अपने अपने जगह पे अस्थायी रूप से लग चुका है। अब जो है पूरा टाइट करना है बोल्ट, ठीक है। तो भाई पूरा फाइनली बोल्ट टाइट हो चुका है, ठीक है। अब जो है साफ जो है साफ, उसमें ये वाला पुली को इंस्टॉल करना है। इसका बोल्ट है इतना बड़ा 24। चलिए दूसरा काम किसी को मॉर्निंग जी, फिर से आ गए उसी गाड़ी के पास जो कि नाइट में आप लोगों को पता ही है पूरा इसका टाइमिंग का जितना भी कम था पूरा कंप्लीट किया हूँ। ऐसे गम निकलना चाहिए भाई, ठीक है, राइट रॉन्ग से। और बिल्कुल ओरिजिनल गम डालना है भाई, ये नहीं कि कोई लाल पीला हरा डाल देना है। जो कंपनी देती है ना वही डालना है, ठीक है। ये ग्रे कलर या ब्लैक कलर आप यूज़ कर सकते। बाकी पूरा काम कंप्लीट है। चलते हैं स्टार्ट करके देखने गाड़ी का कंडीशन क्या है, ठीक है जी।